हेलो दोस्तों, आज मेरा मन था मुर्गा बनाने का और आइए शुरुआत करते हैं मुर्गा बनाने की। आप लोग बताइए देखने में कैसा लग रहा है। देखिए हम पीस रहे हैं अभी हल्दी। हल्दी पीसने के बाद ये देखिए हो गई रेडी। इसके बाद हम डालेंगे कंडे और जलाएंगे आँच। आँच जलाने के बाद हम नॉन वेज छौंकेंगे। उसके बाद डालेंगे चिकन। ये देखिए हम आग कर रहे हैं। ये दही डालेंगे इसमें सारा मसाला है। ये देखिए हमारा चिकन बनकर रेडी हो गया है। देखिए आप लोगों, ये चावल है, बासमती का चावल है और मैंने ये रेडी कर लिया। देखिए आप लोग कमेंट में बताइए कैसा बना। और देखने में तो बहुत स्वादिष्ट था।